बेटा, बकरियां सुबह से भूखी हैं रे। जाओ तुम दोनों बकरियों को चरा के ले आओ रे। ठीक है माँ। क्या जिंदगी है रे भैया, ठीक से सुबह भी नहीं हुई और इन महारानियों को चराने ले जाओ। ठीक कह रहा है छोटे, चल इनका काम लगा देते हैं रे। अरे करीम चाचा, लो ये बकरियां और पैसे दे दो रे। ये लो 10,000 रुपए। ना रहेगा बांस, ना बजेगी बांसुरी। अब रोजाना मस्त सोएंगे भैया देर तक। बकरियां चराने की झंझट ही खत्म हो गया रे। अरे तुम तो बकरियां चराने गए थे, तो बकरियां कहाँ हैं रे? और इतने पैसे कहाँ से आए रे? अरे माँ, वो बकरियाँ किसी काम की नहीं थी, बस फालतू घर का चारा खाती थी रे, तो हम उन्हें बेचकर ही तो लाए हैं ये पैसे। क्या तुम दोनों ने बकरियां बेच दी? अरे नालायक, तुम भी तो किसी काम के नहीं हो, तो तुम्हें भी कबाड़ी वाले को बेच देती हूँ रे।